watching Star 9 News. सातारा के वाई शहर के बीच आधी रात के करीब 2 बजे के दौरान मारवाड़ी गली में राजू हिरवे नाम के शख्स की विद्युत सामग्री की मरम्मत की दुकान पर आग लग गई। 1 घंटे में आग लगकर बहुत फैल गई। इस आग में दुकान का 2 लाख रुपयों का नुकसान हुआ है। दुकान में नई टीवी, फ्रिज ऐसी कई चीजें थी।